महेश जगाराव वाईसी एक्साइज स्टेशन सैला आम अचानक गोटे खबर है सुपरिटेडेंट सार निर्देश क्रमे इन्स्पेक्टर पदमपुर आम इन्स्पेक्टर तत्वावधान में गोटे टीम गठन कराला सैला से टीम आम दुर्लापाड़ी जो छक अच्छी से छक जगिलु से पटे गोटे मोटरसाइकिल द्वारा कफ सिरप नेबार संभावना पाइलु पेट्रोलिंग कलु करने द्वारा से आसीगला मोटरसाइकिल आसिले आम अटकई परिचय देखिए आम सर्च करने आमर विधिवत स्टार्ट कलु गोटे मोटरसाइकिल दुई जन थे जड़े बाइक चलाऊला और जड़े गोटे जरी बस्ता धरिकी पछरे बसते से आसुले आमर विजयपुर थाना आड़ू सैला आड़ को आम से मझे छक अटकई रखिलु एक्सप्रेस वे जो छकटा अच्छी 230 कोटी कफ सिरप बोतल आम रिकवरी कर धरिकी आम सर्च करके कोर्ट चालान कर सीजर फिजर मेंटेन करके